साथियों, मैं डॉक्टर कुलदीप पानीपत से और आज हमारे साथ हमारी आंटी जी बैठी हैं। इनको हमने 1 महीने पहले अपनी रेनेटोसोनोवा की एक डब्बी दी थी। इनको क्या समस्या थी, क्या नहीं थी, कितना इनको आराम आया है, हम आंटी जी से बात कर लेते हैं। नमस्कार आंटी जी। क्या नाम है आपका? कुंता जी। कुंता जी, आप कहाँ से हो? पानीपत से। आपको क्या समस्या थी? और मेरे सांस लेने में दिक्कत थी, 5 मिनट में खराब हो जाता था और सारे शरीर में दर्द बैठे हुआ पूरा परेशान थी, गोड़ों में, हाथों में। जी जी, यानी कि आपको गठिया की प्रॉब्लम थी। तो आपने ऐसा क्या खाया जो आप ठीक हो? ये शीशी खाई थी मतलब। अच्छा, ये शीशी आपने कितने टाइम खाई है? 1 महीना से हो गया। 1 महीना हो गया। मैं पूरी सही हूँ। 1 महीने में आप बिल्कुल ठीक हो? कोई परेशानी, दिक्कत कुछ? नहीं, अब तो कुछ नहीं है, अब कुछ नहीं है, सही है। आप देख सकते हैं कि इन आंटी जी ने 1 महीने से इस दवाई को यूज़ कर रही हैं और यूज़ करते करते इनकी गठिया पाई की प्रॉब्लम, सांस चढ़ता था वो ठीक हो चुका है, इनका मोटापा था वो कम हो चुका है, इनको स्वेलिंग थी वो बिल्कुल ठीक है। यानी कि 1 महीने में इन आंटी जी को 1001% रिजल्ट आया है। और इन्होंने जो दवाई चल रही थी दिल्ली से, वो आज बिल्कुल बंद है। दिल्ली वाले डॉक्टर ने बोल दिया था कि जब तक जियोगे गोली खानी पड़ेगी घुटनों के दर्द की, लेकिन आज 1 महीने में इनकी बीमारी बिल्कुल खत्म है जी। तो आंटी, आप लोगों को क्या मैसेज देना चाहोगे? लड़की को मेरे हो रही थी, लड़की 4 गांठी वो भी ठीक हो चुकी थी। अच्छा, आपके लड़कों को गांठें भी थी? 4 गांठी। इनके लड़कों को 4 गांठें थी और चारों गांठें आज बिल्कुल खत्म है। जरा वो रहेगी बस, वो खत्म हो जानी है। तो अभी आप लोगों को क्या मैसेज दोगे? ये यूज करना चाहिए? ये यूज करना चाहिए, बड़ी अच्छी है जी। और कोई संदेश आंटी? तो ठीक है सर, हम करते हैं क्योंकि आज इस दवाई का इतना जबरदस्त रिजल्ट पानीपत के अंदर आया है। मात्र 1 महीने के अंदर इन आंटी की जो प्रॉब्लम थी, पिछले कई सालों से लगातार चल रही थी, वो आज बिल्कुल सोल्व हो चुकी हैं। आंटी बिल्कुल स्वस्थ हैं, शरीर से भी और मानसिक तनाव से भी, घुटनों से भी। 5 मिनट खड़ा नहीं हो जाता था, अब मैं मुझे भगा लो, भाग लूं मैं। आंटी कह रही है कि मुझसे 5 मिनट खड़ा नहीं हो जाता था, अब चाहे मेरे को दौड़ा लो आप, यानी कि गोड़ों में छान भी आ गई इनके। सो थैंक यू फ्रेंड, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस दवाई का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। धन्यवाद।